राम राम दोस्तों। जय हनुमान दोस्तों। जय हनुमान बोल ही रहे थे। वो अंदर देख रहे हैं वाइल्ड एरिया में ये सब मिलते रहते हैं। ये भी एक वाइल्ड एरिया है, जंगल वाइल्ड एरिया। मस्त है कि नहीं? हाँ भाई। मजा आएगा तो ये प्लेस पर। हाँ भाई। काफी जंगल है भाई। अरे हनु जी पानी पीने के लिए आए हैं क्रीक में, लगता है। भैया क्या खा रहे हैं यार? वो खड़ोट डाली बोलते हैं ना भाई। दाल खा रहे हैं। हाँ। ये देखो कितने सारे हैं यार यहाँ पर। आज खाना बाय द वे इसमें बनेगा। ये अंदर का है भाई। हाँ अंदर का ना। और पिछली बार में ये बनाया था भाई, मस्त टेस्ट आया था भाई। चाय ना, हाँ हाँ। गजब का टेस्ट ना। इसको पतीला बोलते हैं क्या? मतलब कुछ भी चीजों को, मतलब बर्तन को पतीला टाइप का बोलते हैं ना। हाँ। उसमें पहली बार बनाएंगे, बढ़िया लगेगा। हाँ भाई। फ्राई करने पर अच्छा टेस्ट आता है ना। हाँ। ये हमको क्या 20 रुपये में मिल गया था ना। 20 रुपए में कौन देता है भाई आजकल? 20 रुपए में चाय की पत्ती नहीं मिलती। 150 रुपए का था। 150 रुपये? हाँ। हमारे एरिया में तो 20 रुपये में मिलता है भाई। कौन से एरिया में रहते हो? मंगल ग्रह में रहते हो? कमाल करते हो तुम भी। हमारे एरिया में तो खरीदा मैंने। तो मैं क्या लंदन जाके खरीद के आया क्या उसको? नहीं, नया वाला नहीं भाई, पुराने वाला। अच्छा पुराना, ये ब्रांड न्यू है ना। हाँ, ये ब्रांड 150 रुपया होगा भाई। वो गली में आते हैं ना लोकल बिजनेस। भाई मेरा एक कंडीशन है, देखो। हाँ बोलो भाई। गैस में चाय बनेगी, लेकिन जो खाना बनेगा वो कैंप फायर में बनेगी। खाना कैंप फायर में ही टेस्ट आएगा, हाँ। इसमें टेस्ट नहीं आएगा। सही बोला भाई। चाय इसमें मस्त टेस्ट आ रहा है, हाँ। बढ़िया सा। लेकिन जो मेन आइटम बनाएंगे आज, बहुत ही अनोखा आइटम है वो भी। हमारा उड़ीसा स्पेशल है ना वो भी। हाँ, उड़ीसा स्पेशल है भाई। तो उसको कैंप फायर में लेकिन बनाएंगे। हाँ। अरे भैया दिन रहते ही गीदड़ आ गया, देखो। ये देखो गीदड़ गीदड़। ये देखो खड़ा है। अब तो पार में चले गए भाई। कैंप साइट में डायरेक्ट गीदड़ भागा रही, भागा। अब तो तुम ऐसे शूटिंग करते रहो, मैं गिद्धड़ को देखता रहूंगा। नजर में आ गया, हमेशा नजर नहीं आता ना, इसलिए कैमरा फटाक से निकाल के डिस्प्ले निकालने का भी टाइम नहीं मिला, यहाँ से देख देख के फिल्म कर रहा हूँ। चला गया, चला गया वो अंदर चला गया। शुक्र मनाओ दिन के टाइम गीदड़ आया। कुछ टाइम बाद भालू भी निकलेंगे, यहाँ पे भालू बहुत है भाई। हाँ। उसका ही खतरा है। हनुमान देखा तो भाई। हनुमान जी भी देख लिया, गीदड़ भी देख लिया, भालू दिखाई ना दे भाई, ना दे। वो ना दे तो ही अच्छा है, नहीं तो टेंट छोड़ के भागना पड़ेगा। हर तरह का मिल रहे हैं भाई, जानवर है, हर तरह का जानवर है। डर भी लगता है भाई। ये तो बड़ा सा क्रिक भी है। पानी पीने के लिए आएंगे, यही तो, ये गीदड़ भी पानी पीने के लिए आया था, जानते हो? भालू कैसा चिल्लाता है तुम पता है क्या तुमको? नहीं, भालू चिल्लाने की आवाज सुना नहीं कभी? मैंने भी नहीं सुना भाई। थोड़ा ध्यान रखो, कुछ भी आवाज हो तो नहीं तो नजर मारेगी थोड़ा। ये साइड में क्रीक है, पानी लाते वक्त दिखाएंगे। साइड में एक बहुत खूबसूरत क्रीक है, यहाँ मछली मिलेगी। वो सरसों वाला मछली खा के सरसों ही याद कर रहे हो भाई। वही। डाल दो, पूरा का पूरा डाल दो। अरे रे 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 रे। तो भैया चाय तैयार होते होते रात हो गई, देखो। हाँ भाई। बहुत ठंड है भाई इस एरिया में। तुम्हें ठंड नहीं लग रहा है क्या? ठंडी लग रहा है भाई, थोड़ी थोड़ी। ये थोड़ा ऊल वाला थोड़ा है भाई। अच्छा स्वेटर जैसा है क्या ये? थोड़ी देर में तो हम तो आग लगा देंगे ना। आग लगा देंगे, बस बस। ये भी बात है, सही बात है भाई। हो जाएगा हमें काम। एक और चीज़ है भाई, स्नैक्स के तौर पे आज ये लाए हैं। चलो थोड़ा थोड़ा करके खा लेते हैं ये भी। ओ ये काफ़ी सारे लाए हो भाई। हाँ बढ़िया। तो ना आप सब खाएगी नहीं दोस्तों, देखिए राइस पफ बोलते हैं शायद इसको, शायद, डाउट है मुझे भी पता नहीं भाई ये इंग्लिश में राइस पफ ऐसे कुछ बोला जाता है शायद। मुरमुरे है ना, मुरमुरे को गुड़ के साथ कुछ ब्लेंडिंग करके कुछ किया गया है। ये भी लोकल में बनता है लगता है। लोकल में बनता है, लोकल। मैं लोकल बिजनेस को बहुत सपोर्ट करता हूँ भाई। ये गलियों में बेचने के लिए आते रहते हैं, घरों घरों में जाके बेचा करते हैं। मैं उनसे रख लिया करता हूँ, अपने घर में भी बोल दिया करता हूँ कि खरीद लो, 40 रुपये 50 रुपये के कुछ खरीद लो, सपोर्ट मिल जाएगा ना उनको भी थोड़ा, हमको भी खाने के लिए मिल जाएगा ये सब चीज़ें। बचपन में भी काफ़ी खाया करते थे ना। देखो टेस्ट करो कैसा बना है।
एकदम क्रंची कुरकुरा। बिल्कुल नाले के जैसे साउंड हुआ। नाले? कौन सा नाला भाई? पिछली वीडियो में खाया नहीं भाई। और नड्डा वो टाइप का जो। नाले बोल दिया तो नाले का मतलब क्या लगा? बहता हुआ नाला। तो कौन से बहता हुआ नाले की बात? सेटअप सही है तो लाइटिंग वगैरह। एक साल में, 2 साल में, 3 साल में क्या ये टेंट क्यों लाते हो भाई? बीच बीच में इस्तेमाल क्या करते हैं ना, छोटा वाला टेंट है कि नहीं, काम चलाओ जैसे हो जाता है। बीच बीच में लाया करो भाई। एक्चुअली 2 लोग होते तो जगह कम पड़ जाता है कि नहीं। जब मैं नॉर्मली सोलो क्या करता हूँ, कभी कभी इस्तेमाल कर लिया करता हूँ, सोलो में हो जाता है। 2 लोग देखो कितना टाइट हो गया, बैग वगैरह सामान वगैरह। अब तो रात को सोते टाइम कुछ कुछ सामान बाहर रखना पड़ेगा। ऐसे ही करना पड़ेगा भाई। चाय के साथ ये बढ़िया लग रहा है। मरा है या जिंदा है? जिंदा है लगता है। ये देखो भाई, देखा? मिट्टी के अंदर घुस गया क्या? या बाहर निकला हाँ। जिंदा है। इतना बड़ा नहीं। देखो, पकड़ में आएगा लगता है। ये देखो ऐसे का लकड़ी दिख रहा है दूर से। देखा कुछ गिरे हैं ये ना। अरे अरे बढ़िया तो, वाह काफी सारे हैं। बढ़ेगा ना जी? लगता तो है बढ़िया है। यार बहुत ठंड लग रही है भाई, बहुत ठंड। हो पूरा जम जाने वाला ठंड भाई। इतना ठंड कैसे भाई यहाँ पर? यहाँ पे अनएक्सपेक्टेड देखो, 2 दिन गर्मी हुई, लगा नहीं था विंटर फिर से, ये तो विंटर इज बैक हो गया फिर से। और रहा नहीं जाता भाई ठंडी में। शॉल ओढ़ लिया इसीलिए। नहीं हम लोग एक्सपेक्ट नहीं किया था इतना, मतलब इतनी ठंडी लगेगी यहाँ पर, इसीलिए इन्होंने एक स्वेटर वाला शर्ट पहन लिया। मैंने भी एक पतला वाला टी शर्ट पहन के मैं आया था, रात को ज़रूरत पड़ने पर जैकेट पहनूंगा ऐसे सोचा था। ये किसको पता था कि यहाँ पर इतने ठंड हो जाएगी। जब मोटे मोटे जैकेट लेके जाया करते हैं तब तो ठंड लगती है नहीं। जिस दिन जैकेट नहीं लाते भाई, गर्मी आ गई सोच के, उस दिन डबल ठंड। हाथ वाथ पूरा सुन हो गए, इतना ठंड देखो। अरे बाप रे, जल्दी जल्दी से आग लगाना पड़ेगा भाई। जल्दी आग लगाना पड़ेगा। इससे ही थोड़ा थोड़ा हाथ सेक लेंगे, सेकते सेकते काट लो थोड़ा। ऐसे ऐसे थोड़ा गर्म कर लो हाथ बीच बीच में, फिर हो जाएगा है कि नहीं। बर्फी वाली ठंडी भाई ये तो। पानी निकाल देता हूँ यार थोड़ा, यार आलू को धो लेंगे। आलू को भी धो देते हैं और टमाटर को भी धो देते हैं भाई। फटाफट आग लगाएंगे भाई, और रहा नहीं जा रहा है ठंड से। ठंड के मारे हालत खराब। सोचा नहीं था भैया इतना ठंड यहाँ पर। लग रहा कि नहीं ठंडी तुमको अभी? काफ़ी ठंड लग रहा है भाई। अभी थोड़ी देर साल ओढ़ के बैठा था, इसलिए थोड़ा थोड़ा गर्म नहीं लग रहा है। मेरा जैकेट काम नहीं आ रहा है, इतनी ठंड लग रही है अभी।
हाय हाय हाय, हाथ सब सुना हो रहा है भाई। हाथ पैर बॉडी पूरा वार्म कर लेंगे, उसके बाद ही काम होगा भाई। बहुत ठंड है, विंटर फिर से वापस बैक हो गया है अभी। सोचा नहीं था 2 दिन जितनी गर्मी हुई, हमने भी सोचा नहीं था कि आज इतनी ठंड लगेगी हमको। ये तो बहुत ठंड है, जबरदस्त ठंड, जानलेवा ठंड भाई, जानलेवा ठंड। मेरा सिर भी दर्द करने लग गया था ठंड से। ऊपर से मैंने आज बाल भी काट लिए थे, छोटे छोटे कर लिए थे, नहीं तो पूरा थोड़ा स्पॉन्जी था ना। किस खुशी में भाई? खुशी में नहीं, फिर लंबे लंबे हो गए ना, तो मुझे ज़्यादा लंबे बाल पसंद नहीं रखना, और लगता है, इसलिए मैं छोटे छोटे करवा लिया करता हूँ। वैलेंटाइन डे से कुछ नहीं कटा तो? वो तुम्हारा काम है ना, कुछ चक्कर चल रहा था भाई। देखो रिश्वत तो दिया नहीं, भांडा फोड़ दो क्या फिर से आज? देखो नहीं, आज पूरा पूरा चकाचक हो गया है ना। क्या तुम भी कुछ कम लग रहे हो क्या भाई? मेरे से चकाचक तो तुम लग रहे हो लगता है। मैं कहाँ भाई, 100 साल का बूढ़ा आदमी। 100 साल का बूढ़े कहाँ हो गए भाई? इधर चक्कर चलाते हो, इधर 100 साल का बूढ़ा बोल देते हो धीरे से, है? भांडा फोड़ू क्या बोलो। अब मेरे ऊपर मत ढकेलो यार तुम। हेयर कटिंग इतने दिन गया, कभी साइज नहीं किया, आज पूरा दाढ़ी भी पूरा देखो, पूरा चिकना दिख रहा है। देखो भाई, सिंपल बात है, स्टाइल मारने के लिए आर्मी कटिंग कौन करता है? मैं आर्मी जैसा कटिंग कर लिया हूँ ना। तुम्हारा क्या चक्कर है? मेरा तो सादा सीधा है भाई। सादा सीधा मतलब चक्कर है, ये मान रहे हैं भाई। आज खाना पकाने के मन नहीं कर रहा है, आग बैठते रहो लगता है। बस बैठे रहो और आग सेकते रहो, यही मन कर रहा है आज तो। खाने का बाद में देखा जाएगा, वो तो हमेशा खाते ही हैं ठंड के मारे। लेकिन ये ठंड में कैंपिंग का मज़ा भी अलग है कि नहीं? ठंड के टाइम में तो दोस्तों, क्योंकि कैंप फायर पर खाना पकाने पर क्या होता है, बर्तन काले हो जाते हैं ना, उसके लिए एक उपाय करेंगे हम। थोड़ा सा तेल लगाकर चारों तरफ कुकिंग करेंगे, फिर आखिर में धोते वक्त भी थोड़ा तेल लगा के धोएंगे, देखेंगे क्या होता है, पता चल जाएगा ना। हाँ भाई, ये तो हम पहली बार कर रहे हैं ना एक्सपीरियंस है। नहीं भाई, एक्सपीरियंस नहीं है, पहली बार। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट ही हो जाएगा आज। तो इन्होंने भी हाथ में पॉलीथीन बांध दिया है, क्योंकि हाथ में तेल ना लगे, कि तो वो अलग प्रॉब्लम हो जाएगा फिर से। थोड़ा डाल देता हूँ। अलग प्रॉब्लम? मालिश कर दो। नन्ना मुन्ना बच्चा है करके मालिश कर रहे हो क्या? मिट्टी लगाते हैं नहीं, मुझे जाना है। मुझे भी पता है, वो मिट्टी लगाया करते हैं। तेल तो पहले वो जाली रख देता हूँ, डायरेक्ट बिठा देंगे फिर। हाँ, रख दो, तेल तो हो गया। हो गया ना भाई? बिठा दो। तेल डाल दूं भैया? हाँ डालो भाई। हो जाएगा? हो जाएगा। क्या डालूं? सीधा चिकन डाल दूं? चिकन नहीं भाई, प्याज को भूनना है ना भाई। खड़े मसाले डालेंगे क्या? खड़े मसाला ये तो डाल दो भाई। डाल दो प्याज? हाँ डाल दो भाई। हाँ मस्त हो रहा। तो मिर्ची और प्याज दोनों। ये बढ़िया हो गया भाई। गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे क्या प्याज को? ऐसे ही करना पड़ेगा। आज मेन चीज डालना नहीं भूलेंगे, अदरक लहसुन पेस्ट। सही याद दिलाया भाई। उसके बाद आज फिर से पुदीने की पत्ते, धनिया पत्ते भी लाए हूँ, ये भी डालेंगे। हो गया? हो गया भाई। ये लो अदरक लहसुन पेस्ट भी। अब चिकन डाल दूँ? हाँ डाल दो, डाल दो। अच्छे से चिकन को फ्राई करेंगे ना पहले प्याज के साथ।
जब तक पानी नहीं सूख जाता तब तक। हो रहा है तो भाई? हाँ हो रहा है भाई। पाउडर मसाले वगैरह भी ले आया हूँ, टमाटर भी रेडी है। इसको भूनते रहना है भाई। छोड़ देंगे तो लग जाएगा। जरा सा छोड़ दोगे तो जल जाएगा, लग जाएगा नीचे से। लेकिन हाई फ्लेम में ही पकाना होता है थोड़ा। सारा पानी निकाल देना होता है। निकल गया था पानी सब कुछ? निकल गया तो डाल देंगे मसाले अभी? हाँ डाल दो। एक काम करता हूँ, पहले टमाटर डाल देता हूँ, ठीक है? हाँ डाल दो भाई। थोड़ा पानी हो जाएगा। इधर इसको भूनते रहना है भाई। हाँ। छोड़ देंगे तो लग जाएगा। अब डाल देना पाउडर मसाले सब। हाँ डाल दो। इसमें धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर सब कुछ मिला लिया था। डाल दूँ? हाँ ट्राई करो। मसालों के साथ अभी भूनना होगा थोड़ी देर। क्या कलर भाई, क्या भून रहा है? देखो क्या कलर, देखो। वाह वाह वाह, गजब। क्या खुशबू भी शानदार है अभी से ही। देखो क्या ओए कलर होए है। होए होए, शानदार जानदार भाई, मजा आ गया। हाँ भाई। थोड़ा पानी डाल दो भाई। पानी डाल दूं? हाँ, ज़्यादा नहीं, थोड़ा। हाँ हो जाएगा। आज तो पहली बार पूरा खाना तुम ही पका रहे हो। हाँ भाई थोड़ा हमेशा मैं ही पकाया करता था। थोड़ा तो ट्रेनिंग लेना चाहिए भाई। हाँ लेते रहो, घर में भी काम आएगा ना। नमक डाल दो भाई। नमक थोड़ा निकल जाए फिर पानी डाल देना। ठीक है। क्या झोल झाल बोल रहे थे भाई? ये चिकन झोल बोलते हैं भाई, चिकन झोल। चिकन झोल झाल? हाँ, ग्रेवी वाला? जिसको झोल पसंद है पानी पानी रहेगा ना। हाँ बिल्कुल। ये पानी देख के मुंह में पानी आ गया है मेरा। बढ़िया सा अच्छा सा उबाल लाना है चिकन में। ढक्कन डाल दूँ? हाँ इसका तो स्पेशल ढक्कन भी है, ये साथ ही मिला था। ढक के पका लेंगे थोड़ी देर। डाल दो। अब बस एक अच्छी उबाल आ जाए, वो उबाल आने के बाद धनिया पत्ते, पुदीना के पत्ते डाल दो। काला तो होगा ही, लेकिन छूट जाएगा ऐसे बोला करते थे। देखते हैं छूटेगा कि नहीं, बाद में पता चलेगा। मुझे लगता है छूट जाएगा, लगता है छूट जाएगा। सर में थोड़ा गर्मी लग रहा है, सिर दर्द करने लगा है। जानते हो बड़ा ट्रेजेडी हो गया है। और क्या हुआ भाई? वो बड़ा वाला टॉर्च भी लाना भूल गया यार, घर पे रह गया वो। तो कैसे होगा भाई रात में? तो वही तो, इसीलिए तो डर सता रहा है थोड़ा अंदर अंदर से। बड़ा रिस्की होता है, तो हो सकता है भाई। आग जलाए रखेंगे जोरदार आज तो पूरा। बाहर रहना भी सेफ्टिक नहीं है। जल्दी खा के टेंट में ही घुस देंगे, नहीं तो ऐसे ही करेंगे। ये थोड़ा निगरानी रख पाता है आसपास टॉर्च के सहारे, तो वो भी नहीं कर सकते। आते वक्त हड़बड़ी में भूल गया भाई। आते व्यक्ति ही देखो भाई, इधर भी दिख गए, कह नहीं सकते भाई। हनु जी भी दिख गए। चलो वीडियो अगर अपलोड हो जाएगा तो समझ लेना हम सही सलामत घर पहुंच गए। नहीं पहुंचे तो वीडियो अपलोड नहीं होगा भाई। देखो तो भाई, हो गया क्या? हाँ हो गया। हो गया तो तो बढ़िया ग्रेवी हो गया। धनिया पत्ता डाल दो, नहीं तो भाई। ठीक है, पुदीने के पत्ते और धनिया पत्ते मिलके है इसमें, डाल दो। ठीक है, डाल दूँ? डाल दो। और आग नहीं जलाएंगे, बस थोड़ा दम लगा देंगे इसको, ढक के रख दो, थोड़ी देर हो जाएगा। तो आज का स्पेशल है भाई मुरमुरे, 2 पैकेट। पहले इनको भी निकाल लेते हैं। अरे बाप रे, कितने सारे थे भाई, पता नहीं चल रहा था प्लास्टिक थैली में, है कि नहीं? क्या ग्रेवी है भाई, देख रहे हो? परस लो भाई। ऐसे परोसने से ग्रेवी आएगा। काम आ गया ना जी ये। हाँ मस्त है। देखो भाई क्या लुक है, क्या टेक्सचर है।
बढ़िया सफिशिएंट आग हो गया भाई। हाँ भाई। तो चिकन मुरमुरे रेडी है। ग्रेवी के साथ क्या मुरमुरे के ऊपर डाल के खाना होता है? हाँ ऐसे ही खाना पड़ता है भाई। तो पूरा मुरमुरे के ऊपर ऐसे ग्रेवी थोड़ा थोड़ा डाल देंगे, ऐसे डाल देना होता है। वाह वाह वाह, बढ़िया भाई। तो चाक के देखो भाई क्या हुआ है। चलो पहले तो आलू के साथ ग्रेवी के साथ मुरमुरे मिला के चख रहा हूँ। देखो क्या लग रहा है। दमदार टेस्ट है। तो सोचा नहीं था ऐसे टेस्ट आएगा। मैंने भी भाई बड़ा टेस्ट आ रहा है, खास करके ग्रेवी के साथ। जबरदस्त मैम। चिकन देखेंगे तो थोड़ा क्या लग रहा है। मैंने तो मुरमुरे के साथ ही चिकन खा लिया। खा लिया भाई। मैंने अभी तक टेस्ट नहीं किया है। आलू चखा है, चिकन भी बढ़िया गला है, क्या सॉफ्ट। खाली चिकन थोड़ा ग्रेवी के साथ चख रहा हूँ, देखता हूँ। वाह भाई, मजा आ गया। देखो भाई ग्रेवी देखो। सॉलिड पका है, गला है एकदम। पका है ना। चिकन को ऐसे मिला के भाई गजब टेस्ट। और आलू भी एकदम सॉफ्ट पूरा। तो थोड़ा चिकन और थोड़ा आलू मिला के, मुरमुरे मिला के, क्या क्रंची, जबरदस्त टेस्ट आ रहा है भाई, है ना। हाँ भाई। थोड़ा सा ग्रेवी ऐसे डाल के सच्ची में भाई स्वाद आ गया आज तो। दोस्तों ऑनेस्टली बताने जाएं तो भाई इतना सारा मुरमुरे खाना तो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। हाँ भाई। आधा भी नहीं खाया, पेट भर गया भाई। ये तो आइडिया नहीं था हमको, पहली बार कर रहे थे ना। इतने से मुरमुरे और इतने से ग्रेवी में पेट भर जाएगा, पता नहीं था भाई। पूरा एनर्जी भाई, सच में आइडिया नहीं था ना हमको। नहीं तो इतना नहीं खाते भाई, प्लेट में नहीं डालते। सही बात बोला है। अब जबरदस्ती खाना पड़ेगा, नहीं तो प्लेट में भर के सुबह ही खाना पड़ेगा। ऐसे ही करेंगे, मैं तो नहीं खा पाऊंगा भाई, और मेरा तो पेट पूरा भर गया। मैं तो इतना खाऊंगा तो एक खेती से खत्म कर दूंगा। मैं आते वक्त भी और भी चिकन खा के आया था। अच्छा, घर से भी चिकन खा के आए थे? हाँ। तो मुझको तो डबल चिकन हो गया फिर। तब निकल गया भाई, और खाया नहीं जा रहा है। नहीं, मुरमुरे में आज पता चला भाई, पूरा एनर्जी है, बहुत एनर्जी है। देखो भाई, तेल लगाने का फायदा, निकल रहा है काला पूरा। देखो हाँ, तेल लगाने से निकल जाता है ना। तो फिर काम आ गया टेक्निक भाई। हाँ देखो, छोटे टेंट की वजह से काफ़ी सामान ना बाहर की तरफ जो अगला हिस्सा है वहाँ पे रखना पड़ा। वो जो खाली जगह होता है वहाँ पे थोड़े रख दिए, यहाँ पे थोड़े रख दिए। मेहनत करना पड़ता है भाई, 2% टेंट है और क्या करेंगे। मेहनत करना तो पड़ता है भाई। बाकी थोड़ा बना खाना बना, पेट भरती एकदम। थर्ड तो ज़बरदस्त है भाई, विंटर इज़ बैक, कोल्डेस्ट विंटर लगता है फिर से वापस, है कि नहीं। तो मुरमुरे के साथ चिकन ग्रेवी मस्त लगा भाई आज तो। बढ़िया बढ़िया, पूरा पेट एक नंबर। तो वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों, बिल्कुल। और भी अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, और ऐसे ही नए नए रेसिपी देखने के लिए क्या कमेंट करें, कमेंट कमेंट कीजिए, रेसिपी कमेंट कीजिए, क्या देखना चाहते हैं, ठीक है। हाँ भाई, तो गुड नाइट भाई, गुड नाइट, गुड नाइट। सो जा भाई। हाँ, केयरफुल रहना थोड़ा। हाँ, गुड नाइट। हाँ गुड नाइट भाई।